बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहीम या का नाब उदोया का नस्ता आज हमारी कोर कमेटी की मीटिंग हुई हमने बड़ी तफसील में पूरी तरह डिस्कस किया कि ये जो इस्लामाबाद में हमने कॉल देनी है ये कब देनी है और इसकी नौीय क्या होगी जो हमारा फैसला आज हुआ वो ये कि मे के, के आखिरी हफ्ते में हम ये कॉल देने लगे हैं और सारे पाकिस्तानियों को कॉल देने लगे हैं तहरीक इन को नहीं सिर्फ सब पाकिस्तानियों को कॉल देने लगे हैं और इसलिए कॉल दे रहे हैं कि हमारे मुल्क की तोहन की गई है एक बैरून मुल्क साजिश के तहत पाकिस्तान के करप्ट तरीन लोगों को मुल्क पर मुसलत किया गया कैबिनेट में साठ फीसद लोग जमानत पे हैं जो प्राइम मिनिस्टर बनाए उस, उसको क्राइम मिनिस्टर कहते हैं चालीस अरब रुपए की इन्होंने एफ आई ए और नैब में इनके करप्शन के, के केसेस हैं ये मुल्क की तोहिन है इसके लिए मैं चाहता हूँ कि अभी से सारे पाकिस्तान को मैं पैगाम देना चाहता हूँ, सब तैयारी करें और हमारी तैयारी का आगाज होगा चांद रात चांद रात में मैं अपने नौजवानों को खास तौर पे कहना चाहता हूँ कि आपने निकलना है चांद रात पर झंडे पकड़ के निकलना है सारी दुनिया को आपने बताना है कि पाकिस्तान एक जिंदा कौम है और इन शाह उसके बाद जो हमारा अगला लायामल होगा वो पूरी तैयारी होगी हमारी इस्लामाबाद मार्च जो मेरा ईमान है कि पाकिस्तान की तारीख की ये सबसे बड़ी एक ऐसा एक ऐसा मजमा जमा होगा एक अवाम का समुद्र इस्लामाबाद में आएगा जो कि ये बताएगा कि कभी से कभी इसके बाद कोई बैरूनी मुल्क हमारे ऊपर एक क्रप टोले को मुसलत नहीं कर सकेगा पाकिस्तान का जो फैसला होगा वो पाकिस्तान की आवाम करेगी पाकिस्तान जिंदाबाद